ઘણીવાર એક દુર્ઘટના જે બને છે તે કોઈ પરિવાર પૂરતી સીમિત નથી રહેતી એ ચર્ચાનો વિષય બને છે પૂરા શહેરમાં પૂરા રાજ્યમાં અને પૂરા દેશમાં આજની આપણી ક્રાઇમ સ્ટોરી એવા જ એક હમણાં ચર્ચાનો વિષય બનેલી દુર્ઘટના ઉપર છે સુરતનો લાલગેટ વિસ્તાર હરિપુરામાં આવેલી સાંકડી શેરીઓ જેમાં હજારો વાર્તાઓ ધબકે છે જ્યાં કોઈનાથી કંઈ છાનું નથી રહેતું ત્યાં મોત છુપાઈને આવીને બેઠી છે દસ ફેબ્રુઆરીની રાત છે આ મોતે એક પરિવારના ત્રણ સભ્યોનો જીવ લઈ લીધો કઈ રીતે આખી ઘટના બને છે જેણે આખા શહેરમાં ચર્ચાનો વિષય જગાવ્યો છે કે આ મોત સામૂહિક અપઘાત છે કે ષડયંત્ર હરિપુરાની શહેરીમાં રહેતા ફૈઝ અહેમદ ઉંમર લગભગ ચાળીસ વર્ષ પત્ની મુબીના અને તેર વર્ષનો દીકરો નોમાન આ પરિવાર ચાર દિવસ પહેલાં જ ઉમરાહ કરીને સાઉદી અરેબિયાથી પરત આવ્યો હતો ઘરમાં ખુશી હતી સંતોષ હતો પવિત્ર વાતાવરણ હતું કોઈ ઝઘડો નહીં કોઈ કલા નહીં કોઈ તણાવ નહીં પણ નવ ફેબ્રુઆરીએ રાત્રે બાર વાગ્યે આશરે ફૈઝ મોબીના અને નોમાન હરિપુરા વિસ્તારમાં તેમના ઉપરના માળે આવેલા રૂમમાં સુવા જાય છે એ રાત એમની જિંદગીની છેલ્લી રાત હશે એવું કોઈએ વિચાર્યું પણ નહીં હોય પણ સવાર પડતાં એક સંબંધી તે બાળકને સ્કૂલે લેવા માટે આવ્યો તેણે દરવાજો ઠકઠકાવ્યો એકવાર બે વાર ત્રણ વાર જોરમાં ઠકઠકાવ્યો પણ અંદરથી કોઈ અવાજ ન આવ્યો શંકા વધી અને અંતે જ્યારે દરવાજો તોડાયો ત્યારે અંદર જે હતું તે શબ્દોથી પરે છે પતિ એક રૂમમાં હતો પત્ની બીજા રૂમમાં અને તેર વર્ષનો માસૂમ દીકરો અલગ જગ્યાએ આ ત્રણેયની લાશ હતી અલગ અલગ રૂમમાં ફેલાયેલી ને સૌથી ભયાનક વાત એ હતી કે ત્રણેયના મોઢામાંથી ફીણ નીકળતા હતા પણ લોહીના કોઈ નિશાન નહીં ઝપાઝપીના પણ કોઈ નિશાન નહીં

जो है बोला जाए कि नोनू हम उसको नोनू बोलते हैं उम्र बस फेस की उम्र जो के है कि करीब अंदाजे चालीस साल उसकी वाइफ मुबीना की उम्र अंदाज़ है अंदाज़े करीब जो है कि करीब थर्टी फाइव ईयर पाँच साल और नोनू की उम्र जो है कि करीब अंदाजे तेरह साल ये बच्चा पढ़ रहा है आज से चार दिन पहले वे लोग जो गए थे उम्र के अंदर उम्र से हंसी खुशी आ गए बराबर और ये अभी आज की जो ये मंजिल जो है हरीपुरा हमारा सैद पहले लोग तीसरे वाले पर रहते रहे रात को रात को करीब बारह बजे बड़े घर से लेके हमारे ब्रेड से लेके अपार्टमेंट से नेवाद पैलेस से लोग यहाँ सोने आए बराबर है और सोने के बाद सुबह के अंदर मेरा एक जो है के बोले जाए तो भतीजा वो उठाकर जो है कि यहाँ घर पर आया उठाने के लिए स्कूल के लिए बराबर है बच्चे के स्कूल के लिए दरवाज़ा नहीं खोला तो मेरे भतीजे जब ऊस्मा ने शेद उस्मान ने जो है कि दरवाजा खोला तोड़ा उसको तोड़ने के बाद देखा आपको तो तीन बॉडी सब घर के अंदर अलग अलग ठिकाने जो, जो है कि पड़ी हुई थी बराबर है ये इंसिडेंट जो है कि कैसे बना कैसे हुआ अभी तक का कोई अंदाजा हमें नहीं आ रहा है फिर भी ये तीनों तीन अलग जो है कि बॉडी अलग अलग, अलग रूम के अंदर पड़ी हुई थी इससे अभी फिलहाल तो मेरा हाथात लगा हुआ है बराबर है एक बात सच है कि इसके अंदर कि कभी भी ये जो मेरा भतीजा पेज है उसकी वाइफ जो है कि जो मुबीन आए जो है इनके बीच के अंदर भी कभी कोई डिस्प्यूट नहीं था कोई झगड़ा नहीं था आराम से ये लोग रहते थे बल्कि अभी जो हम बताए पहले कि वे लोग जो है कि उम्र कर आए चार दिन पहले ही यह हादसा हो गया है हमारे लिए बहुत बड़ी दुख की बात है और कभी ज़िंदगी के अंदर जो है कि हमारी फैमिली के अंदर कभी ऐसा कोई तो इंसिडेंट बना भी नहीं है कि जो बॉडी बाद में देखने को हमको मिली हो बन है हुआ करता हूँ प्रवर्टिकार जो है कि रखकर जो हैगा है। मेरा भतीजा उस्मान सैद यूसुफ बड़ा है उसके बाद सैद उमर सैद यूसुफ और उसके बाद सैद खेस अहमद सैद से यूसुफ ये तीनों तीन आज की तारीख के अंदर पांडे सराय के अंदर इनका केमिकल का व्यापार हैगा बढ़िया व्यापार व्यापारेगा बहुत बढ़िया व्यापार है और ऐसा नहीं है कि तीनों भाई के अंदर मोहब्बत और एक ही बहन है तीनों भाई में एक ही बहन है से देगा। आज की अग, हमारे के हमारी फैमिली के अंदर जो है कि कभी भी ऐसे कोई झगड़े नहीं हालांकि मैं एडवोकेट हूँ सड़तालीस साल से मेरी क्रिमिनल प्रैक्टिस है लेकिन कब भी हमारी फैमिली के अंदर ऐसा कभी कोई झगड़ा नहीं हुआ कोई ऐसा हादसा नहीं हुआ और ये हादसा अच्छा जो हुआ है बराबर है हमारे लिए तो बहुत बड़ी दुख की बात है और भाइयों में के अंदर भी कुछ भी नहीं है बराबर अलहमदुल्ला जो है कि अब अभी जो केमिकल का जो है वेपार उसके अंदर भी हमने मेरे भोजन अच्छी खासी प्रॉपर्टी की अभी भी ली है बराबर तीनों भाइयों के नाम पर सिस्टर के भी नाम तो ये तो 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 ये ये जो है कि भाई साहब सही बात तो ये है कि ये रहस्य राज ही राजे अल्लेसन पोस्टमार्टम रिपोर्ट आए ना तो हमें चार पता चलेगा बराबर एक बात नक्की है पोस्टमार्टम रिपोर्ट सिवाई हमें भी पता नहीं चलेगा क्योंकि मैं तो खुद एडवोकेट नहीं है पता चलते जब लोग राजीव उसी से अभी चार दिन पहले उमरा करके आए आराम से रात को यहाँ लेट नेमत पहले से यहाँ पर आए बराबर है और 12 बजे के बाद ये लोग सोए सुबह के अंदर ही आता हुआ कैसे हुआ है क्या, है क्या है क्या नहीं ये एक तो राज ही राज देगा अरे प्रास। अरे प्रास। प्रास। की तीन तो ट्राइनिंग इन्वेस्टिगेशन में पता लगा है कि जो डेड बॉडीज में एक हस्बैंड वाइफ उनका बेटा है हस्बैंड का नाम है फैज यूसफ वाइफ का नाम है मुबीना और बेटे का नाम है रुमाना तो हस्बैंड की जो उम्र है वो चालीस चालीस वर्ष की है वाइफ की थर्टी सिक्स और बेटे की बारह वर्ष की तो जो हमने तपास की अभी तक प्राइमरी उसमें पता लगा है कि तीनों बॉडीज के जो मुँह से झाड़ निकलता है तो हमने अलग अलग फॉरेंसिक एक्सपर्ट से बात की है और हमें पता लगा कि क्या क्या प्रॉबलिटीज हो सकती है तो प्राइमरी जो प्रॉबलिटी हमें पता लगी है वो गैस लीकेज हो सकता है क्योंकि इनके घर में जो भी ए सी और जो गीजर लगा हुआ है वो कॉमन एरिया में लगा पड़ा था और जब हम लोग एंटर भी किए थोड़ा सा एरिया में सफोकेशन था तो मेरी बात हुई है तो दिस इज द प्राइमरी रीजन जो अब तक इन्वेस्टिगेशन पता है सेकेंडरी और रीजन ये भी हो सकता है कि फूड पॉइजनिंग बट फूड पॉइजनिंग का एक्सपर्ट से बात की है कि जो सिमटम्स और जो बॉडी पे हमें पैचेस दिखाई दे रहे हैं वो फूड पॉइजनिंग में फर्स्ट रो भी नहीं है तो गैस लीकेज भी अभी तक जो हमारे सामने हमने जितने भी आ, आ, आर्टिकल्स हैं हैं जैसे कि ब्लड सैंपल हो गए गे, तो एक्सपर्ट्स को भेज देंगे एंड हम जो एक्ट रीजन ऑफ डेथ है वो जल्द से जल्द जानने की कोशिश करेंगे और आपको भेज सर जी एक्चुअली जब हमें इन्फॉर्मेशन मिली के लगभग ग्यारह साली

है ये अभी हमें एग्जैक्टली क्या एग्जेक्टली डेट है वो आपको मीडिया रिपोर्ट तैयार करें जी नहीं अंगत इसलिए में हम अभी प्राइमरी लॉज में कह सकते हैं क्योंकि जो डोर था वो अंदर से बंद था अगर कुछ भी अगर अंदर अंगत होता तो जो डोर होता वो अंदर से बंद ना होता बट फिर भी हम इसको भी एक प्रॉपिलिटी लेके चल रहे हैं और हम इंश्योर करेंगे कि अगर इसमें किसी को भी कोई मालाफाइड एक्शन या इंटेंशन है तो उस उसपे भी एंगल एक्सप्लोर किया जाएगा આપણે પોલીસ અને પરિવાર બંને પાસેથી હકીકત જાણી પણ હજી સવાલો જે છે તે અકબંધ છે ઝઘડો નહીં કોઈ લડાઈ નહીં તો પછી આ ઘટના બની કઈ રીતે અને શું કહીશું સામૂહિક અપઘાત કે પછી કહેવામાં આવતું ગેસ ગળતર કે કોઈ અજાણી દુર્ઘટના કે કંઈક તો એવું છે જે હજી બહાર નથી આવ્યું સાચું કારણ ક્યારે આવશે એનો જવાબ પોસ્ટમોર્ટમ પછી જ મળશે પણ આ પરિવારની ખુશી કેવી રીતે એક રાતમાં ખતમ થઈ ગઈ તે ચર્ચાનો વિષય છે તમને શું લાગે છે આપઘાત છે કે કોઈ દુર્ઘટના તમારો મત કોમેન્ટમાં જરૂર લખજો હું છું કૃણાલ અને રિપોર્ટ હતો સુરતથી શ્રીનો ધન્યવાદ